हेलो गाइस, आज हम आपको बताएंगे कोई भी आप एप्लीकेशन से मोबाइल स्क्रीन रिकॉर्ड वीडियो करते हो तो आपको साउंड नहीं हो रहा है तो ठीक है, इस वीडियो पर आपको प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। क्या करना होगा, आपको एप्लीकेशन पर आपको जाना होगा। ठीक है, जाकर आपको सेटिंग पर क्लिक करना होगा। क्लिक करके आपको ऑडियो सेटिंग मोड पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो यहाँ पर आपको माइक्रोफोन अलाउ कर देना होगा। तो अब से आप वीडियो रिकॉर्डिंग करेंगे तो आपको साउंड आ जाएगा। तो ठीक है, मैं जैसे देखो मैं माइक्रोफोन अलाउ कर देता हूँ। तो ठीक है, अब कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। मिलते हैं अगली वीडियो पर।